হ্যালো, আসসালামু আলাইকুম টু অল অফ ইউ অ্যান্ড গুড আফটারনুন। টুডে উই উড লাইক টু টক অ্যাবাউট জেন্ডার ইংলিশ ও বিএ পার্ট ওয়ান। লেটস টক ইন হিন্দি সো দ্যাট দিস ক্লাস মে বি বেনিফিশিয়াল টু অল অফ দ্য পিপল হু আর ওয়াচিং মি। চলিয়ে আজ হিন্দি মে বাত করতে হ্যাঁ, তাকি জো মে ক্লাস দেনে যা রা হু আপকো অনলাইন সবই কে লিয়ে ফায়দেমন্দ হো। জেসে কি হমে আচ্ছি তরহ জানতে হ্যায় কি বিএ অর এমএ কি পরীক্ষায় আরম্ভ হোনে ওয়ালি হ্যায়, তো স্পেশালি ইস বক্ত মেরা মকসদ জো অনলাইন হোনে কা হ্যায় ও ইয়ে হ্যায় কি মেরে অনলাইন হোনে সে জিতনে ভি স্টুডেন্টস হ্যায় জো খাস কর বিএ পার্ট ওয়ান কি তৈয়ারি কর রা হ্যায় আপনি জেনারেল ইংলিশ কি, ইয়ে ক্লাস স্পেশালি উনকে লিয়ে হ্যায় ওর ইস বক্ত জো মেরে পাস এক পেপার হ্যায় ও মে আপকো দিখা রা হুম, ইয়ে আপ দেখিয়েগা ইয়ে পেপার হ্যায় মেরে পাস। জিন লোগো কে লিয়ে মুমকিন হ্যায় ও ইস পেপার কো প্লিজ নিকাল লিজিয়ে তাকি জো কুছ ভি মে পড়ানে যা রা হুম আপকো ইসসে ফায়দা হো। ইস পেপার সে পড়ানে কা মকসদ সিরফ ইয়ে হ্যায় কি হর কিসি কে পাস ইয়া তো বুকস নেই হোতি ইয়া ইজিলি উনকো নেই মিল পায়েগা, লেকিন জ্যাদাতর লোগ কো জ্যাদাতর জো স্টুডেন্টস হ্যায় ও ইয়ে পেপার লে লেতে হ্যায় ওর ইসি সে তৈয়ারি করতে হ্যায়, ইসলিয়ে মেনে ইস পেপার কি বাত শুরু কি হ্যায়। ইস পেপার কে বারে মে বাতা দু কি দিনেশ কা নলেজ প্লাস 2018 এক্সামিনেশন হ্যায় ও মে আজ বাত করুঙ্গা বিএ পার্ট ওয়ান জেনারেল ইংলিশ কে সেকেন্ড পেপার কি, জো কি আপকো ইয়ে ভি কে সকতে হ্যায় কি ইয়ে গ্রামার কা পেপার হ্যায়। মেরা মকসদ ইয়ে রহেগা কি আপ সব লোগো কো মে ইস পেপার কে জরিয়া গ্রামার কি বারিকি সমঝা সকুন তাকি আপকো বহুত জ্যাদা ফায়দা হো। হালাঁকি ইস পেপার মে ইসকা আনসার ভি দে রখে হ্যায় লেকিন জো মে আপকো রুল সমঝাউঙ্গা উসসে ইস পেপার সে মুতালিক জিতনে ভি আপকে কোয়েশ্চনস আয়েঙ্গে ইয়া জো ভি এক্সারসাইজ দি হোগি, আগর ও এক্সারসাইজ নাহি ভি হ্যায় কোই বাত নাহি আপ লোগ ঘবরাইয়েগা নাহি। ইসে আপকা বেনিফিট ইয়ে রহেগা কি জো কুছ মে রুল সমঝাউঙ্গা আপকো উন রুলস কে জরিয়ে আপকি জো ভি গ্রামার আয়েগি আপ ও ইজিলি কর সকতে হ্যায়। আপ জিতনে ভি স্টুডেন্টস মুঝে দেখ রহে হ্যায় খাস কর মে বাত করুঙ্গা উন স্টুডেন্টস কি জিনোনে ইস সাল রয়্যাল খন্ড সে আপনা বিএ পার্ট ওয়ান কা ফর্ম ভর রাখা হ্যায়, চাহে ও রেগুলার হো ইয়া কেনে চাহিয়ে প্রাইভেট স্টুডেন্টস হো, ও ইস পেপার কো নিকাল লিজিয়ে। মে দোবারা ইস পেপার কা নাম বতানা চাহুঙ্গা, ইয়ে দিনেশ নলেজ প্লাস 2018 এক্সামিনেশন হ্যায় জো গেস্ট পেপার আতা হ্যায় বিএ পার্ট ওয়ান জেনারেল ইংলিশ সেকেন্ড পেপার কে বারে মে বাত করেঙ্গে। হালাঁকি মেনে কল ভি ইয়ে পার্ট সমঝাযা থা লেকিন কুছ লোগো কি মেরে পাস কল আয়ি কি স্যার হাম অনলাইন নেই থে ইয়া হামে পতা নেই চল পায়া, তো এক তো সবসে পেহলে মে আপ লোগো কো ইয়ে বতানা চাহুঙ্গা কি জিন লোগো কো মুঝসে কুছ পার্সোনালি পুছনা হয় কোই এসি বাত নেই ও মেরে নম্বর পে মুঝসে কন্টাক্ট কর সকতে হ্যায়। ইস সবকে আলাবা মে ইংলিশ স্পিকিং কোর্স ভি পড়াতা হুম, বহুত সে লোগ জো মুঝসে জুড়ে হুয়ে হ্যায় ও আচ্ছি তরহ জানতে হ্যায় ওর মে হাই স্কুল ইন্টার বিএ ও আলহামদুলিল্লাহ এমএ কি ইংলিশ ভি পড়া সকতা হুম ও পড়াতা হুম, তো আপ লোগো সে মেরি ইয়েই দরখাস্ত হ্যায় কি জো কুছ মে ইয়াহ পড়া হুম ওর আগর আপ নেহি সমঝ পা রা হ্যায় হো সকতা হ্যায় কিউকি অনলাইন আচ্ছে সে সমঝ মে নেহি আতা হ্যায়, তো আপ লোগ প্লিজ এক কাম কিজিয়েগা কি আপ মেরে কন্টাক্ট নম্বর পর মুঝসে কন্টাক্ট কর সকতে হ্যায় মুঝসে সম্পর্ক কর সকতে হ্যায়। মেরা কন্টাক্ট নম্বর হ্যায় সবসে পেহলে মে আপকো বাতা দুঁ জো লোগ নেহি জানতে মেরা নাম হ্যায় আরশাদ আলি স্যার ওর মেরা কন্টাক্ট নম্বর হ্যায় 9897712604। মে দোবারা বাতা রা হুম আপকো 9897712604 9897712604 98977-12604 ইয়ে মেরা কন্টাক্ট নম্বর হ্যায়, আগর কিসি কো কোই প্রবলেম হ্যায় খাস কর ইংলিশ গ্রামার কি তো ও মুঝসে কন্টাক্ট কর সকতে হ্যায় ওর জো ভি আপনা সিলেবাস ইয়া কোর্স পড়না চাহতে হ্যায় দে আর মোস্ট ওয়েলকাম। তো মে আজ বাত করুঙ্গা আপকো ইয়ে নলেজ প্লাস 2018 কা জো হ্যায়
ये पेपर अगर आप लोगों के पास है तो प्लीज आप लोग इस पेपर को पेज नंबर 28 पर खोलिएगा। पेज नंबर 28 पर आपको मिलेगा एक्सरसाइज नंबर 1। पेज नंबर 28 पर आप देखिएगा एक्सरसाइज नंबर 1, इसमें लिखा हुआ है फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट ऑप्शन इन द फॉलोइंग। फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट ऑप्शंस इन द फॉलोइंग। हालांकि ये एक्सरसाइज 2017 में भी आ चुकी है, हो सकता है ये रिपीट हो जा, और नहीं भी होती तो कोई बात नहीं। जो कुछ भी इसके अंदर आपको रूल्स बताए जाएंगे उसको अगर आप फॉलो कर लेंगे तो प्लीज मैं इस बात की गारंटी लेता हूं कि इंशाल्लाह आप बहुत अच्छे नंबरों से पास हो जाएंगे। लेकिन उसके लिए इसको समझना पड़ेगा। देखिए मेरा जो ऑनलाइन आने का मकसद है सिर्फ यही है कि जो कुछ अल्लाह ताला ने मुझे नॉलेज दे रखी है उस नॉलेज से जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको बेनिफिट पहुंचे, ठीक है। क्योंकि हर वक्त तो प्रोफेशनल होना अच्छा नहीं होता, और मैं बड़ा पक्का यकीन रखता हूँ एक चीज में कि जो कुछ अल्लाह ताला ने आपके नसीब में रोजी रोटी लिखी है वो इंशाल्लाह हर कीमत पर आपको मिल जाएगी। कभी भी आप रोजी रोटी के लिए अपना ईमान खराब मत कीजिए। किसी ने बहुत सही कहा है कि आपकी रोजी रोटी आपको इसी तरह ढूंढती फिरती है जैसे कि जब किसी की मौत आनी होती है तो उसको वो मौत ढूंढती फिरती है। तो आप प्लीज कभी भी अपनी रोजी रोटी के लिए अपना ईमान खराब मत कीजिए, और आप हमेशा सबसे पहले आपको खुदा पर यकीन रखना है। बेशक उसी की जात है सब कुछ करने वाली, आप खुदा पर यकीन रखिए और किसी के आगे झुकने की जरूरत नहीं है। बस अगर आप झुके तो खुदा के आगे झुके तो इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे। सब्र के साथ काम कीजिए, सब्र के साथ रहिए, मोहब्बत के साथ रहिए, और बस यह है कि दुआ करते रहिए अल्लाह से, क्योंकि दुआ में बहुत ज्यादा असर होता है। चलिए पढ़ाई की बात करते हैं। तो क्वेश्चन है हमारा कि फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट ऑप्शंस इन द फॉलोइंग। 2017 में एक्सरसाइज आई थी, मैं आपके लिए ये पहला जो है सेंटेंस पढ़ रहा हूं कि इफ यू स्पेस हार्ड कॉमा यू विल पास। ओके, देखिए कोई भी बात समझ में आना बहुत जरूरी है इसमें, यू नो इफ यू स्पेस स्पेस के बाद आपका हार्ट कॉमा यू विल पास। इसमें नीचे ऑप्शन दे रखे हैं वर्क ए में, बी में विल वर्क, सी में है वर्क, और डी में है डू वर्क। ओके, देखिए कोई भी अगर आपसे कोई पूछता है कि व्हाट्स योर नेम, व्हाट्स योर नेम, अब आपने नाम बताते हैं, आप अपना एड्रेस भी बताएंगे। सपोज कीजिए कि अगर कोई मुझसे पूछता है कि व्हाट्स योर नेम, देन आई विल से अरशद अली। ओके, इफ समबडी आस्क्स मी व्हाट्स योर एड्रेस और वेयर डू यू लिव और वेयर डू यू बिलोंग टू एंड वेयर इज योर रेजिडेंस, जब तक हमें दूसरे की बात समझ में नहीं आएगी तो हम जवाब कैसे देंगे। इन सब बातों का एक ही मकसद है कि आप कहाँ रहते हैं। जब मेरी समझ में आया कि आप कहाँ रहते हैं तो मैं उनसे कहूंगा कि आई लिव अपोजिट टू मिलन बैंक्वेट हॉल विच इज सिचुएटेड एट मकबर रोड इन मुरादाबाद इन यूपी इंडिया। ओके, क्योंकि मेरी बात समझ में आई, मेरी बात समझ में आई इसलिए मैंने जवाब दिया। अब मैं आपसे बात करता हूँ, ये एग्जाम्पल मैंने जानबूझ कर दिया ताकि आप समझ लिए। इफ यू वर्क If you space hard, you will pass. ठीक है, और ऑप्शन में work, will work, have worked, do work. इस सेंटेंस ये कहना चाह रहा है कि अगर आप मेहनत करोगे तो आप पास हो जाओगे, अगर आप मेहनत करोगे तो आप पास हो जाओगे। मतलब सिर्फ ये है कि इसके अंदर मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर वाला सेंटेंस हो, unless वाला सेंटेंस हो, when वाला सेंटेंस हो, तो प्लीज आप लोग एक रूल लिख लीजिएगा। जो लोग मुझे देख रहे हैं, जो खासकर स्टूडेंट हैं, और जिनके पास ये आपका दिनेश का नॉलेज प्लस है, उन्होंने ये एक्सरसाइज देख रखी है, ये एक रूल लिखिएगा आप कि इफ प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट कॉमा, ये तो आपका जो पहला सेंटेंस है उसके लिए होगा, और दूसरा वाला है सब्जेक्ट प्लस विल ऑब्लिक शैल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ध्यान में रखिएगा कि जब दो सेंटेंसेस गा गी गे पर रुकते हैं, जब दो सेंटेंसेस गा गी गे पर रुकते हैं तो पहले सेंटेंस को क्या है वो अनलेस वाला हो, वेन वाला हो, या इफ वाला हो, हम उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनाते हैं और दूसरे सेंटेंस को हम फ्यूचर इंडेफिनिट में बनाते हैं। तो यहाँ पर ये इन्होंने दे रखा है इफ यू स्पेस हार्ड यू विल पास। देखिए ऑप्शन दे रखे हैं वर्क विल वर्क हैव वर्क डू वर्क, तो इसमें जो ए वाला ऑप्शन है आपका जो आंसर ए में दे रखा है वर्क, इसमें सिर्फ वर्क की फर्स्ट फॉर्म आनी है, वो हो जाएगा इफ यू वर्क हार्ड यू विल पास, गॉट इट। दूसरा सेंटेंस मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं, प्लीज वेट अंटिल माई फादर
स्पेस है फिर डैश है, प्लीज वेट अंटिल माई फादर. ये इन्होंने कहा कि इंतजार कीजिए जब तक कि मेरे पिता. अब बात अधूरी है, बुरी बात नहीं हुई कि ये क्या कहना चाह रहा है कि जब तक कि मेरे पिता. अब देखिए ऑप्शन क्या है, डू नॉट कम, कम ओके, सी में विलकम और डी में कैम. ध्यान में रखिएगा कि अंटिल का मतलब होता है जब तक कि नहीं, जब इसमें अंटिल का मतलब होता है जब तक कि नहीं, तो हमें नॉट की तो कोई जरूरत होती है तो नहीं आएगा, डू नॉट कम नहीं आएगा, ए ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है. और दूसरा वाला इसमें दे रखा है बी कम्स, तीसरा वाला है वेलकम और चौथा वाला है कैम. तो इसमें सिर्फ आएगा आपका प्लीज वेट अंटिल माई फादर कम्स, प्लीज वेट अंटिल माई फादर कम्स. देखिए इसकी वजह है क्योंकि हमें मालूम है कि प्रेजेंट डेफिनिट में हम सिंगुलर नंबर के साथ एस या ईएस लगाते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका कम्स, क्योंकि फादर जो है वो एक सिंगुलर नंबर है. आप लोग जानते हैं मुरादाबाद में या कहीं पर भी लोगों के साथ ज्यादातर परेशानी क्यों रहती है, वो इंग्लिश क्यों नहीं बोल पाते हैं. बहुत सारे मेरे स्टूडेंट देखे हैं, बहुत सारे लोग देखे हैं, दे आर वेल एजुकेटेड, दे आर कॉन्वेंट एजुकेटेड, बट दे आर अनेबल टू स्पीक इंग्लिश प्रॉपरली. इफ दे स्पीक इंग्लिश, लेकिन वो बोलते हैं लेकिन सही नहीं बोलते, बहुत कुछ मिस्टेक्स होती हैं, या कभी कभी उनके लिए अंदर एक कहना चाहिए कि एक तरह का एक डर लगा रहता है कि अगर वो बोलेंगे तो लोग क्या कहेंगे, और लोग क्या कहेंगे जब ये बात आती है तो हम परेशान हो जाते हैं. सब बातों को हमें सोचना है कि लोग क्या कहेंगे, अरे हमें अपने काम से काम रखना है, लोग क्या कहेंगे कहने जी. लेकिन हाँ एक बात का हमें ध्यान रखना है कि हमें जो भी काम करना चाहिए सही से ध्यान से करना चाहिए. और वही बात हकीकत है कि अगर कोई चीज जाती पहले उसको सीख लो और अच्छे से सीख लो, और कहीं ऐसी जगह जाकर सीख लो जहां पर आपको यकीन है कि हाँ ये सिखाने लायक है और ये बहुत अच्छा सिखा देंगे. बहरहाल काम की बात यह है कि लोग ग्रामर पे काम नहीं करते हैं, वो ग्रामर को बहुत हल्के में लेते हैं और ग्रामर पे काम नहीं करते हैं, इस वजह से वो अंग्रेजी नहीं बोल पाते हैं सही तरीके से. क्योंकि अगर आपकी ग्रामर अच्छी है और आपको ग्रामर अच्छी है और आप अच्छे से अंग्रेजी बोल लेंगे, ग्रामर अच्छी है तो ग्रामर आपके बिजनेस में भी काम आती है, आपके ग्रामर जोश में भी काम आती है. तो ग्रामर का अच्छा होना बहुत जरूरी है, और लोग नहीं देख पाते और नहीं सीख पाते, वो यही वजह है कि वो ग्रामर में पढ़ना नहीं चाहते. चलिए हम बात करते हैं अपनी, ग्रामर सीखना बहुत जरूरी है अगर आप अच्छी अंग्रेजी बोलना चाहते हैं. और जो लोग ये कहते हैं कि ग्रामर की जरूरत नहीं है, वो सिर्फ बेवकूफ बनाते हैं. और इस दुनिया में बहुत से लोग हैं जो सही बात ना बताकर लोगों को गुमराह करते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी रोटियां सेकने से मतलब है, उन्हें अपनी रोजी रोटी कमाने से मतलब है. वो ये भूल जाते हैं कि वो जायज करके कमा रहे हैं या नाजायज करके कमा रहे हैं. हो सकता है कि मेरी बातें आपको बहुत कड़वी लगे, लेकिन फिर भी चलिए हम अपनी बात करते हैं. अब हम बात करते हैं तीसरे सेंटेंस की, व्हेन आई रीच द स्टेशन कॉमा द ट्रेन स्पेस और फुल स्टॉप है. देखिए इसमें ऑप्शन है व्हेन आई रीच द स्टेशन, ये कह रहा है कि जब मैं स्टेशन पहुंचा द ट्रेन. ओके ऑप्शन ए में ऑलरेडी अराइव्ड, बी में हैड अराइव्ड, सी में वेंट और डी में अराइव्ड. ध्यान में रखिएगा कि जहां पर दो सेंटेंसेस पास्ट में आते हैं तो एक वेन वाले को हम पास्ट इंडेफिनिट में बनाते हैं और दूसरे वाले को पास्ट परफेक्ट में बनाते हैं. मैं आपको थोड़ा सा यहाँ बताना चाहूंगा कि पास्ट इंडेफिनिट का क्या रूल होता है. पास्ट इंडेफिनिट में सब्जेक्ट होता है, प्लस वर्ब की सेकेंड फॉर्म होती है, प्लस ऑब्जेक्ट होता है. फिर ध्यान में रखिएगा प्लीज, जो लोग नोट करना चाहते हैं वो नोट कर सकते हैं कि सब्जेक्ट होता है प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है प्लस ऑब्जेक्ट होता है. ओके तो हम, और दूसरा जो रूल होता है उसका पास्ट परफेक्ट का, उसमें सब्जेक्ट होता है प्लस हेड होता है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है. तो इसमें दे रखा है कि व्हेन आई रीच द स्टेशन कॉमा द ट्रेन स्पेस फुल स्टॉप ऑलरेडी अराइव्ड. ऑलरेडी अराइव्ड ये नहीं आएगा क्योंकि ये ऑलरेडी इन्होंने पहले ही सेंटेंस व्हेन आई रीच द स्टेशन सेकंड फॉर्म इन्होंने पहले ही दे रखी है. बी में हैड अराइव्ड, सी में वेंट और डी में अराइव्ड. तो मैंने आपको बताया कि पास्ट परफेक्ट में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो यहाँ पर आ जाएगा बी वाला हैड अराइव्ड, व्हेन आई रीच द स्टेशन द ट्रेन हैड अराइव्ड. अब मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ इसका चौथा सेंटेंस. जो लोग अभी ऑनलाइन हुए हैं उनसे मैं बताना चाहता हूँ कि नॉलेज प्लस 2018 का ये आपका जर्नल इंग्लिश का सेकंड पेपर है. आपको पेज नंबर 28 पर खोलना है, और पेज नंबर 28 पर खोलने के बाद आपको एक्सरसाइज नंबर 1 का मैं आप लोगों के लिए चौथा सेंटेंस पढ़ने जा रहा हूँ. ये चौथा सेंटेंस आप सुनिएगा प्लीज. द बॉयज प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स, द बॉयज प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स. ऑप्शन में आर, ओके पहले में ए में आर, बी में वुड हैव, सी में हैव बीन और डी में विल बी. द बॉयज प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स, द बॉयज के बाद स्पेस है फिर प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स. देखिए ये सेंटेंस कह रहा है, जैसे सपोज कीजिए कि मैं आप लोगों से
मैं आप लोगों से ऑनलाइन बातें कर रहा हूँ, मैं आप लोगों से ऑनलाइन बातें कर रहा हूँ, ये सीधी सिंपल सी बात है कि जिस भी सेंटेंस के वाक्य के आखिर में रहा, रही, रहे आता है, ओके, तो वहां पर हम बात करते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की। सपोज कीजिए कि मैंने आपसे कहा कि मैं आप लोगों से ऑनलाइन बातें कर रहा हूँ, ओके, तो जिस टेंस के वाक्य के आखिर में रहा है, रही है, रहा हूं, आता है, तो ये सेंटेंस होता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का। आई एम टॉकिंग टू यू पीपल ऑन ऑनलाइन, ओके, ये तो आ गया आपका। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि हमें अब मुझे ये कहना है आपसे कि आप लोग मुझे पिछले 10 मिनट से देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे भी कंटिन्यूअस है बात, यहाँ पर भी कंटिन्यूअस है, कोई काम लगातार हो रहा है, लेकिन इसमें टाइम दे रखा है। ध्यान में रखिएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिर्फ टाइम का ही फर्क होता है। वहां पर डेफिनेट या इनडेफिनेट टाइम, आई मीन टू से कि निश्चित या अनिश्चित समय दिया होता है। तो अब मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि ये कहना चाह रहा सेंटेंस, द बॉयज स्पेस प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स, देखिए मैं एक चीज को बार बार मेंशन कर रहा हूँ, फॉर टू आवर्स मतलब 2 घंटे से। ये सेंटेंस ये कहना चाह रहा है कि लड़के जो है 2 घंटे से क्रिकेट खेल रहे हैं। तो ये हमें मालूम है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस से, और इसका एक रूल है, प्लीज आप लोग रूल नोट कर लीजिएगा, खासकर मैं उन स्टूडेंट से कहूंगा जिन्होंने इस साल बीए पार्ट 1 में का फॉर्म भरा है। इसका एक रूल है, लिख लीजिएगा आप, सब्जेक्ट प्लस हैज बीन ऑब्लिक हैव बीन, या तो हैज बीन आएगा या हैव बीन आएगा, सब्जेक्ट प्लस हैज बीन ऑब्लिक हैव बीन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट, उसके बाद सिंस ऑब्लिक फॉर, सिंस जो है निश्चित समय के लिए आता है और फॉर अनिश्चित समय के लिए आता है, इसका मतलब होता है से, इसका मतलब होता है से, क्लियर। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि यहां पर देखिए जो आपको बताना है कि हैज बीन कहां पर आएगा, ही शी इट और सिंगुलर नंबर के साथ हैज बीन आएगा, फिर सुन लीजिए, ही शी इट और सिंगुलर नंबर के साथ हैज बीन आएगा, आई वी दे यू और प्लूरल नंबर के साथ हैव बीन आएगा, आई वी दे यू और प्लूरल नंबर के साथ हैव बीन आएगा। तो देखिए इसमें था द बॉयज स्पेस प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स फुल स्टॉप, ऑप्शन है आपके आर ए में, बी ऑप्शन है आपका वुड हैव, सी ऑप्शन है आपका हैव बीन, डी ऑप्शन है आपका विल बी, ओके। तो हमें ये मालूम है कि अभी आपको एक रूल बताया कि जो प्लूरल नंबर है उसके साथ हैव बीन आएगा, द बॉयज, हम बात करते हैं द बॉयज तो लड़कों की बात हो रही है ऑब्वियसली कि हम प्लूरल नंबर की बात कर रहे हैं, तो यहां पर आपका ऑप्शन आएगा द बॉयज हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स, द बॉयज हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर 2 आवर्स, क्लियर। अब मैं आपके लिए जो सेंटेंस नंबर है 5 पढ़ रहा हूं, उसमें है द पेशेंट हैड डाइड बिफोर द डॉक्टर स्पेस फुल स्टॉप, द पेशेंट हैड डाइड बिफोर द डॉक्टर स्पेस फुल स्टॉप। इसमें ऑप्शन दे रखे हैं हैड कम, हैज कम, केम, विल हैव कम। ध्यान में रखिएगा कुछ आपको बताना है यहाँ पर, जब भी हम पास्ट में 2 सेंटेंसेस देखते हैं तो उसमें जो काम पहले हुआ होता है उसको हम पास्ट परफेक्ट टेंस में बनाते हैं। ध्यान में रखिएगा कि जो काम पहले हुआ होता है उसको हम पास्ट परफेक्ट टेंस में बनाते हैं, जिसका रूल है सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और जो दूसरा काम होता है उसको हम पास्ट इंडेफिनिट में बनाते हैं, और पास्ट इंडेफिनिट का रूल होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ओके, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर अब मैं आप इससे बात करना चाहूंगा मैं इस सेंटेंस के बारे में, तो यह है कि द पेशेंट हैड डाइड बिफोर द डॉक्टर स्पेस ओके फुल स्टॉप। इसमें ए में है हैड कम, बी में हैज कम, और सी में है केम, और डी में है विल हैव कम। अगर मैं आपको इसका मतलब समझाना चाहूं तो ये सेंटेंस ये कहना चाह रहा है कि डॉक्टर साहब के आने से पहले पेशेंट मर गए थे, डॉक्टर साहब के आने से पहले पेशेंट मर गया था। तो आप मुझे ये बताइए कि पहला काम कौन सा हुआ था, डॉक्टर साहब के आने से पहले पेशेंट मर गया था, तो डॉक्टर साहब बाद में आए थे, पेशेंट उससे पहले मर चुके थे। तो इसमें आपको ये ध्यान में रखिएगा जो काम पहले हुआ है उसको हम पास परफेक्ट टेंस में बनाएंगे। तो हमें ये कहना है कि द पेशेंट हैड डाइड बिफोर द डॉक्टर केम, तो इसमें जो ऑप्शन है सी वो आएगा, got it, the patient had died before the doctor came, मतलब कि जो काम पहले होता है उसको हम past perfect में बनाते हैं और दूसरा जो काम होता है उसको हम past indefinite में बनाएंगे, तो आपका ये हो जाएगा came, the patient had died before the doctor came, okay। अगर जिन लोगों ने रूल नहीं लिखा है प्लीज दोबारा लिख लीजिए, जो काम पहले होता है
उसको हम पास्ट परफेक्ट में बनाते हैं, जिसका रूल होता है सब्जेक्ट प्लस हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और जो दूसरा रूल होता है इसका जो दूसरा सेंटेंस होता है इसका रूल होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ओके, अल्लाह का बड़ा करम है, आप लोग जो भी पूछना चाहें आप यहाँ पर अपने टाइप भी कर सकते हैं, आप कमेंट भी लिख सकते हैं, कोई भी कन्फ्यूजन है तो मैं आपको यही भी क्लियर कर सकता हूँ। अल्लाह का बड़ा करम है, उस रब्बुल आलमीन का मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उसने जो कुछ भी थोड़ी सी मुझे नॉलेज दे रखी है और वो बहुत ही फायदेमंद है। और मैं यहाँ पर नाम लेना चाहूंगा मेरे दो ही उस्ताद है अंग्रेजी के, पहले उस्ताद है मेरे जनाब अतीकुर रहमान साहब, जिन्होंने मुझे ABCD अंग्रेजी की सिखाई, मैं तहे दिल से उनका शुक्रगुजार हूँ। आज उन्हीं की बदौलत इस कॉन्फिडेंस को मैंने हासिल किया है और मैं आप लोगों के सामने ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ। जनाब अतीकुर रहमान साहब जो कि लाल स्कूल के पास मुगलपुरा सेकंड में रहते हैं, और एक दूसरे मेरे उस्ताद हैं जनाब कौशल कुमार साहब, जो कि मुरादाबाद में पहली बार इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स लाए थे, और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ मिस्टर कौशल कुमार सर का कि उनके यहाँ जाने के बाद मैंने काफ़ी कॉन्फिडेंस हासिल किया और जो कुछ भी मेरी टूटी फूटी अंग्रेजी है उसमें एक नया निखार आया। लेकिन जो मेरा उस्ताद अतीकुर रहमान साहब हैं, अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज फरमाए, अल्लाह ताला उनको खुशी बहुत सारी खुशियाँ दें और अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज फरमाए, मेरी बड़ी दुआएं उनके लिए, क्योंकि उन्हीं की बदौलत मैं आज जो कुछ भी आपके सामने बोल रहा हूँ सिर्फ उन्हीं का दिया हुआ है। तो मैं वापस आ रहा हूँ अपनी बात पर जो मैं कर रहा था। ओके, मैं अब आपके लिए पढ़ रहा हूँ जो सेंटेंस नंबर है 6। ओके, इसमें देखिए ये कि वाइल राम वाज प्लेइंग कॉमा श्याम, श्याम के बाद स्पेस है हिज स्टडीज। ध्यान में रखिएगा कि अगर दो सेंटेंसेस पास्ट में आते हैं और एक सेंटेंसेस में आपका कंटिन्यूअस दिया होता है तो दूसरे सेंटेंस को हम जो है पास्ट इंडेफिनिट में बनाएंगे। ओके, व्हाइल राम वाज प्लेइंग श्याम वाज डूइंग हिज स्टडी। ओके, जब आपका राम खेल खेल रहा था तो श्याम पढ़ाई कर रहा था। इसके बाद हम बात करते हैं नंबर 7, ही हियर यस्टरडे। देखिए ये कहना चाह रहा है ही हियर यस्टरडे, आपके भी समझ में नहीं आएगा, किसी की भी समझ में नहीं आएगा ये कहना क्या चाह रहा है, लेकिन जब मैं ऑप्शन पढ़ूंगा तो शायद आप बेहतर समझ सकते हैं। उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ए में है विलकम और बी में है केम और सी में हैज कम और डी में है कम्स। अगर मैं आपसे बात करूं कि ध्यान में रखिएगा कि जब भी आपके सेंटेंस में आपको लगे कि कोई काम पास्ट में हुआ है और अकॉर्डिंग टू दिस सेंटेंस कि ही हियर यस्टरडे, ओके ही हियर यस्टरडे, कोई भी बात क्लियर नहीं हो रही कि क्या होना चाह रहा है जब तक कि हमें ऑप्शन नहीं पता चलेगा। इसका ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ, विल कम, केम, हैज कम और कम्स। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि पास्ट इंडेफिनिट का बहुत सिंपल सा रूल होता है, प्लीज जो लोग नए आए हैं जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है वो लिख लीजिएगा कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। बहुत ही सिंपल सा रूल है पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट की मैं एक पहचान बता देता हूं आपको। देखिए जब भी सेंटेंस आपका बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ए, था, थी, थे पे रुकेगा तो वो पास्ट इंडेफिनिट है। अब आप सोचोगे कि बड़ा आ कैसे, बड़ा आ कैसे आया, तो मैं बताऊं कि अगर आप लिखें कि मैं कल दिल्ली गया तो आप हिंदी में जब गया लिखते हैं गा या आकर डंडा बड़ा आ गया। ओके, कल सूरज निकला या आज सुबह सूरज निकला तो बड़ा आ गया। ठीक, मैंने उससे बात की तो बड़ा ई आ गया। मैं तुम्हें जानता था बड़ा आ गया, या हमें मालूम था तो बड़ा आ गया। तो ये पास्ट इंडेफिनिट की पहचान है। तो ही स्पेस हियर यस्टरडे और ऑप्शन है विल कम, केम, हैज कम और डी में कम्स। तो देखिए यहां पर जो आपका आंसर आएगा वो केम आएगा, क्योंकि ही केम हियर यस्टरडे, ही केम हियर यस्टरडे इसका मतलब है कि वे कल यहां आया, पास्ट इंडेफिनिट। अब हम बात करते हैं इसका, देखिए पेज नंबर 29 पर आ जाइएगा, पेज नंबर 29 पर आ जाइएगा। हालांकि जो मेरे पास ये पेपर है भले इसमें आंसर लिखे हुए होते हैं लेकिन मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, सिर्फ मैं आपको एक रूल समझाना चाहता हूँ ताकि इंशाल्लाह अगर आपके दिमाग में रूल फिट हो गया, आपके दिमाग में ग्रामर फिट हो गई, ग्रामर जो कि बहुत ज्यादा टफ है, मैं अल्लाह का बड़ा शुक्रगुजार हूँ उस रब्बुल आलमीन का और अपने उस्ताद लोगों का, जनाब अतीकुर रहमान साहब का जिन्होंने ABCD मुझे पढ़ाई और कौशल साहब का जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा, उन्होंने मुझे ग्रामर पढ़ाई है और ये ग्रामर बहुत बड़ी चीज होती है। इस ग्रामर के बल पे आप अच्छी अंग्रेजी बोल सकते हैं, अच्छी अंग्रेजी लिख सकते हैं और जो कुछ भी वट एवर यू वॉन्ट टू एक्सप्रेस इन योर आइडियाज यू कैन डू। टूडे आई एम नॉट स्पीकिंग अबाउट
इन इंग्लिश, क्योंकि मुझे आज आपको थोड़ा हिंदी में पढ़ाना है। बहरहाल काम की बात करते हैं, वैसे भी काम की सभी बातें चल रही हैं। तो 29 नंबर पर आ जाइएगा, पेज नंबर 29 है आपका, ठीक। इसमें 8 सेंटेंस है आपका, आठवां जो सेंटेंस है वो पढ़ रहा हूँ मैं आप लोगों के लिए। इफ आई हैड गॉन टू आगरा कॉमा, इफ आई हैड गॉन टू आगरा कॉमा आई स्पेस द ताजमहल, आई स्पेस द ताजमहल। देखिए, अब जब तक हमें किसी की बात समझ में नहीं आएगी तो हम कैसे जवाब देंगे, बात का समझना बहुत जरूरी है। तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ यहाँ पर कि इफ आई हैड गॉन टू आगरा और कॉमा आई स्पेस द ताजमहल, वुड हैव सीन, वुड सी, हैड सीन, विल हैव सीन। देखिए, ये शायद सेंटेंस ये कहना चाह रहा है कि अगर मैं आगरा चला जाता तो मैं ताजमहल देख लेता, अगर मैं आगरा चला जाता तो मैं ताजमहल देख लेता। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा कि मैं आपको एक रूल बता देता हूँ। जब भी आपके दो सेंटेंसेस, लिसन टू मी वेरी केयरफुली सो दैट यू मे गेट मी प्रॉपरली, जब भी आपके दो सेंटेंसेस ता ती ते पे रुकते हैं, जब भी आपके दो सेंटेंस ता ती ते पे रुकते हैं तो वहां का रूल मैं आपको बता देता हूँ। अगर उसमें अगर जुड़ा हुआ है तो इफ प्लस सब्जेक्ट प्लस हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। मैं दोबारा बोल देता हूँ, आई ट्राई टू स्पीक स्लो, सॉरी। इफ प्लस सब्जेक्ट प्लस हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये तो हो गया पहला सेंटेंस का, और फिर कॉमा। और दूसरा जो रूल होगा इसका, दूसरे सेंटेंस का, सब्जेक्ट प्लस वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये आपका दूसरा रूल हो जाएगा इसका। अगर दो सेंटेंसेस पास में ता ती ते पर रुकते हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, कुछ भी आप ग्रामर के बारे में पूछना चाहे प्लीज। मैं इस वक्त आप लोगों को देख रहा हूँ, जितने लोग ऑनलाइन है, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग मी एंड बिलीव मी दैट आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू, बेटर से दैट आई एम होल हार्टेडली थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू फॉर वॉचिंग इट। बट राइट नाउ आई कांट यू नो रिप्लाई टू योर कमेंट्स, बिकॉज द थिंग इज दिस कि मुझे अभी को पढ़ा रहा है और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मतलब आई एम टॉकिंग अबाउट द स्टूडेंट्स, ओके। सो प्लीज, अगर आपको कुछ ग्रामर से मुताबिक पूछना है तो आप यहाँ अपना जो है कमेंट बॉक्स में टाइप कर दिए, मैं बता दूंगा एंड टू एंड इंशाल्लाह, ओके। मैं ट्राई करूंगा पूरा आपका जवाब देने का। तो मैंने आपको बताया कि इफ प्लस सब्जेक्ट प्लस हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये आपका फर्स्ट का हो गया, और दूसरे में सब्जेक्ट प्लस वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये आपका सेकंड रूल हो गया। तो आपको क्या करना है कि इसमें इन्होंने कहा कि अगर मैं आगरा चला जाता तो ताजमहल देख लेता, तो इसमें इफ आई हैड गॉन टू आगरा तो इसमें पहला ऑप्शन आएगा वुड हैव, आई वुड हैव सीन द ताजमहल, आई वुड हैव सीन द ताजमहल, ओके। तो पूरा सेंटेंस हो जाएगा कि इफ आई हैड गॉन टू आगरा आई वुड हैव सीन द ताजमहल, गॉट इट। अब हम बात करते हैं एक्सरसाइज टू की, एक्सरसाइज टू की बात करते हैं। एक्सरसाइज टू में देखिएगा, मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ। यूज द करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब इन ब्रैकेट इन द फॉलोइंग, यूज द करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब इन द ब्रैकेट इन द फॉलोइंग, ओके। ये एक्सरसाइज 2016 में भी आ चुकी है, हो सकता है रिपीट हो जाए, अगर ना भी होती तो कोई बात नहीं है, हमें इससे पूरा फायदा उठाना। देखिए, फायदा कैसे उठाना है मैं बताऊं आपको, फायदा ऐसे उठाना है कि जो कुछ मैं इसमें आपको रूल बताऊंगा, इन रूल की बेस पे कोई सा भी आ जाए। देखिए, एक चीज मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा कि किसी ने कहा है कि हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। देखिए, अगर आपको लगता है कि अगर आप कहीं भी बैठकर पढ़ा सकते हैं, कहीं भी बैठकर आप बोल सकते हैं, नो प्रॉब्लम, और आपके पास नॉलेज है, आपको मालूम है कि आपको प्रेजेंट डेफिनेट आता है या पास्ट इंडेफिनेट आता है या फ्यूचर इंडेफिनेट आता है, जरूरी नहीं है कि आपको यही कहना है कि अर्षद सर अंग्रेजी में बोलते हैं। अगर आपको ये कहना है कि अर्षद सर और उनके कुछ दोस्त अंग्रेजी में बोलते हैं तो भी आप बोल सकते हैं, क्योंकि आपको ग्रामर मालूम है, मेन चीज है आपकी ग्रामर, इसमें आप परेशान मत होइए। तो ये मैं समझाने का मेरा मकसद तो कहने का है कि हर जगह हमें यही तो कोई कहना है कि मैं अंग्रेजी बोलता हूँ, आई स्पीक इंग्लिश। आपको ये भी तो कहना पड़ सकता है कि बहुत से लोग अंग्रेजी बोलते हैं, तो आपको कहना पड़ेगा कि मेनी पीपल स्पीक इंग्लिश। आपको ये भी कहना पड़ सकता है कि राशिद अंग्रेजी में बात करता है, राशिद टॉक्स इन इंग्लिश। आपको ग्रामर आती है, आपको ग्रामर आती है, तो इसका मतलब कोई भी आपका जो भी सेंटेंस आ रहा है, जो भी एक्सरसाइज आ रहा है, आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। ओके, आई कम बैक टू द पॉइंट विच आई वॉज टॉकिंग अबाउट। मैं वापस उसी जगह आ जाता हूँ जो बारे में बात कर रहा था। देखिए, आई पहला है आई और ब्रैकेट में सेंड हिम ओनली वन लेटर अप टू नाउ। देखिए, अगर आप समझने की कोशिश करेंगे, आई ब्रैकेट में सेंड हिम ओनली वन लेटर अप टू नाउ,
सबसे पहले हमें किसी की बात को समझना बहुत जरूरी है। सेंटेंस ही शायद ये कहना चाह रहा है, मैं बताना चाहता हूँ कि अब तक मैंने उसको सिर्फ एक खत भेजा है, अब तक मैंने उसको सिर्फ एक खत भेजा है। तो आप अगर इसको समझना चाहेंगे तो इस तरह से समझेंगे कि मैंने अब तक उसको एक खत भेजा है। इसको आप समझिए, भेजा है या भेज चुका हूं, जो भी वाक्य आपका चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका है, चुकी है, चुके हैं पर रुकता है, जो भी वाक्य आपका चुका है, चुकी है, चुके पर रुकता है, गाया है, कहा है, सुना है, मतलब जिससे आपको लगे ये काम पूरा हो चुका है, तो वहां पर होता है आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। तो वहां पर होता है आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का मैं आपको बताना चाहूंगा जो रूल होता है, सब्जेक्ट प्लस हैज ऑब्लिक हैव, सब्जेक्ट प्लस हैज ऑब्लिक हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, सब्जेक्ट प्लस हैज ऑब्लिक हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब मैं आपको बता देता हूँ कि हैज कहाँ कहाँ पर आता है, हैव कहाँ कहाँ पर आता है, आई वी दे यू और प्लूरल नंबर के साथ हैव आता है, आई वी दे यू और प्लूरल नंबर के साथ हैव आता है, ही शी इट और सिंगुलर नंबर के साथ हैज आता है। ओके, अब ये सेंटेंस है कि मैं उसको अब तक एक खत भेज चुका हूं, तो यहां पर हो जाएगा आपका, नोट कर लीजिए, आई हैव सेंट हिम ओनली वन लेटर अप टू नाउ, आई हैव सेंट SENT होगा, आई हैव सेंट हिम ओनली वन लेटर अप टू नाउ। मैं अब आपके लिए दूसरा सेंटेंस पढ़ लूंगा, द अर्थ और ब्रैकेट में दे रखा है मूव राउंड द सन, द अर्थ ब्रैकेट में मूव राउंड द सन। ये सेंटेंस कहना ये चाह रहा है कि पृथ्वी जो है सूरज के चारों ओर घूमती है, चक्कर लगाती है। ओके, तो पृथ्वी सिंगुलर नंबर है, तो आपको इसमें सिर्फ ये करना है, द अर्थ मूव्स MOVES हो जाएगा, द अर्थ मूव्स राउंड द सन। इसके बाद आप देखिए थर्ड सेंटेंस है आपका, ही ड्राइव ब्रैकेट में ड्राइव फास्ट व्हेन द एक्सीडेंट हैपेंड, ही ब्रैकेट में ड्राइव, ओके ब्रैकेट में लोगे फास्ट व्हेन द एक्सीडेंट हैपेंड। ये सेंटेंस कहना चाह रहा है, हम इसकी बात को सेंटेंस की समझे तो ये सेंटेंस ये कहना चाह रहा है कि वो बहुत तेज ड्राइविंग कर रहा था जब एक्सीडेंट हुआ, जब दुर्घटना घटी तो बहुत ज्यादा तेज ड्राइविंग कर रहा था। तो ये आपका हो जाएगा कि ही वॉज ड्राइविंग फास्ट व्हेन द एक्सीडेंट हैपेंड। तो इसमें आपको लिखना है ही वॉज और ड्राइव का ड्राइविंग हो जाएगा, ही वॉज ड्राइविंग फास्ट व्हेन द एक्सीडेंट हैपेंड। इसके बाद हम बात करते हैं नंबर फोर की, नंबर फोर सेंटेंस है ही ऑलवेज लाफ LAUGH लाफ ब्रैकेट में लाफ है उसके बाद एट द पॉर फुल स्टॉप। देखिए लाफ एट का मतलब होता है किसी पर हंसना, ओके यहाँ पर लाफ एट द पॉर का मतलब है ये कहना चाह रहा है कि वो हमेशा गरीबों पर हंसता है, वो हमेशा गरीबों पर हंसता है। तो आपको सिर्फ ये करना है कि ही ऑलवेज लाफ्स, देखिए ये है प्रेजेंट डेफिनेट, और प्रेजेंट डेफिनेट की एक पहचान बता दूं मैं आपको, आई वी दे यू के साथ तो सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट आता है, ओके ही शी इट या सिंगुलर नंबर के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ईएस जोड़ देते हैं और प्लस ऑब्जेक्ट होता है। ध्यान में रखिएगा कि जैसे आपका फ्लाई ट्राई क्राई या स्टडी, इस टाइप के अगर वर्ब्स आते हैं तो उसको वाई हटाकर हम आईएस जोड़ते हैं, लेकिन अगर रीड कट पुट्स ओके शर्ट इस तरह के वर्ड्स आते हैं तो उसमें एस जोड़ते हैं सिर्फ। और लेकिन अगर वर्ड और वर्ब जैसे रीच वॉश गो टैक्स मिस, जैसे मैंने आपको बताया रीच REACH रीच, जहां पर वर्ब बेस CH आखिर में आ रहा है या वॉश WSH आ रहा है या मिस MISS मिस किस पिस कोई भी वर्ड हो आपका या ये वर्ब है तो इसमें SS आ रहा है या गो GOI या फिर आपका टैक्स आए TAX टैक्स, ओके टैक्स आए, तो इस सब में आपको जो है इसमें सब में ES जोड़ना होता है। जैसे वे पहुंचता है ही रीचेस, ओके सोनिया बाजार को जाती है सोनिया गोज टू द मार्केट, ये पहचान है, ओके और जैसे आप कह सकते हैं कि एक आपको वर्ड बता रहा हूं मैं, टैक्स द ब्रेन TAX टैक्स द ब्रेन का मतलब होता है दिमाग खाना या दिमाग चाटना। अगर आप कहें कि अर्शद सर हमारा दिमाग चाटते हैं, तो अर्शद सर सिंगल नंबर है तो आपको कहना पड़ेगा अर्शद सर टैक्सेस आर ब्रेन। तो यहाँ पर मैं वापस आ जाता हूँ जो बात शुरू हुई थी हमारी,
के नंबर 4 पढ़ रहा था मैं आपके लिए, ही ऑलवेज लाफ एट द पोअर, तो आपको करना है ही ऑलवेज लाफ्स एट द पोअर, आपको एस लगा देना लाफ्स। नंबर 5 पढ़ रहा हूँ आपके लिए, माई फ्रेंड ब्रैकेट में मीट मी यस्टरडे, माई फ्रेंड ब्रैकेट में मीट मी यस्टरडे। देखिए हम बात कर रहे हैं, एक तो हम कह रहे हैं कि मेरा दोस्त मुझे कल मिला, या कि यानी कि हम बात कर रहे हैं पास्ट इंडेफिनिट की, तो पास्ट इंडेफिनिट में हमें अच्छी तरह मालूम है कि ये जो सेंटेंस है ये पास्ट का है, और पास्ट इंडेफिनिट का यूज होता है वो सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ओके। क्योंकि ये गुजरा हुई बात कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर आएगा माई फ्रेंड मीट की जगह आपको लिखना मैट, MET मैट। ध्यान में रखिएगा कुछ वर्ब ऐसे हैं हमारे, उनकी सेकंड और थर्ड फॉर्म एक सी होती है, ओके। जैसे MET मीट फर्स्ट हो गया, लेकिन इसकी थर्ड सेकंड और थर्ड फॉर्म हो जाएगी मैट। और कुछ वर्ब हमारे पास ऐसे होते हैं जिसकी तीनों फॉर्म में एक सी होती है, जैसे रीड, ओके, RED रीड, मतलब स्पेलिंग में बता रहा हूँ मैं, RED रीड, सेकंड की भी RED रीड और थर्ड की भी RED रीड। लेकिन इसका जब हम इसको प्रोनाउंस करेंगे, जब इसका हम उच्चारण करेंगे, तो हम जो फर्स्ट फॉर्म है उसको बोलेंगे रीड, और सेकंड और थर्ड फॉर्म को हम पढ़ते हैं रेड। लेकिन यहाँ पर मैं बात कर रहा था मीट, MET मीट फर्स्ट फॉर्म है, और सेकंड और थर्ड फॉर्म इसकी मेट होती है, तो यहाँ पर हो जाएगा माई फ्रेंड मेट मी यस्टरडे, माई फ्रेंड मेट मी यस्टरडे। इतना लिखते ही आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा, ये करीब 5 नंबर का आएगा करेक्शन आपका, ओके। इसके बाद मैं बात कर रहा हूँ अगले सेंटेंस की, द बेबी क्राइंग ऑल मॉर्निंग, ठीक, द बेबी क्राइंग ऑल मॉर्निंग। ये सेंटेंस ये कहना चाह रहा है कि जो बच्चा जो है वो सुबह से रोता रहा है, जो भी कोई कंटिन्यू काम होता रहा होता है, तो उसको हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में बनाते हैं, जिसका रोल है सब्जेक्ट प्लस हैज बीन ऑब्लिक हैव बीन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट डैश सिंस ऑब्लिक फॉर, ये से के लिए आता है। तो यहाँ पर होगा द बेबी हैज बीन, द बेबी हैज बीन क्राइंग ऑल मॉर्निंग, द बेबी हैज बीन क्राइंग ऑल मॉर्निंग। इसके बाद आपका है नंबर 7, डोंट डिस्टर्ब मी आई डू माई होमवर्क। इस सेंटेंस ये कहना चाह रहा है डोंट डिस्टर्ब मी कॉमा आई डू माई होमवर्क। अगर हम किसी भी यही तो कहेंगे कि भाई मुझे परेशान मत करो, मैं अपना काम कर रहा हूँ, ये तो क्योंकि इसमें इन्होंने दोनों प्रेजेंट डेफिनेट में दे लिखा है, इन्होंने देखा कि आई डू माई डोंट डिस्टर्ब मी, मुझे परेशान मत करो, ओके, आई डू माई होमवर्क, मैं अपना काम करता हूँ। यहाँ पर ये बात नहीं होगी कि यही हम आप कहेंगे कि मुझे परेशान मत करो, मैं अपना काम कर रहा हूँ, तो आपको ये कहना पड़ेगा कि डोंट डिस्टर्ब मी आई एम डूइंग माई होमवर्क, ओके। क्योंकि ये जो दूसरा वाला सेंटेंस है प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, और प्रेजेंट कंटिन्यूअस का रूल होता है सब्जेक्ट प्लस इज आर एम प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। ध्यान में रखिएगा आई के साथ एम आता है, ही शी इट के साथ इज आता है, और बाकी यू वी दे या प्लूरल नंबर के साथ आर आता है। तो यहाँ पर हो जाएगा डोंट डिस्टर्ब मी आई एम डूइंग माई होमवर्क। इसके बाद आपका नंबर 8 है, नो सूनर डिड ही सी द पुलिस देन ही रेन अवे, ओके। जैसे ही उसने पुलिस को देखा वो भाग गया, और यहाँ पर मैं आपको बता दूं नो सूनर डिड ही सी, सी ब्रैकेट में, इस सेंटेंस में आपको कुछ नहीं करना है, सेंटेंस अपने आप में सही है, बस ब्रैकेट खत्म कर देनी है, आपको लिख देना है नो सूनर डिड ही सी द पुलिस देन ही रेन अवे। जैसे ही उसने पुलिस को देखा वो वहां से भाग गया, वो भाग गया। तो आज के लिए आप लोगों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ तहे दिल से, और उन सारे ही विद्यार्थियों के लिए मेरी शुभकामनाएं उनके साथ हैं कि वो मेहनत से पढ़ें और अच्छे नंबरों से पास करें, और अगर उनको कोई प्रॉब्लम आती है किसी भी तरह की तो वो मेरा कॉन्टेक्ट नंबर ले सकते हैं। मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है 9897712604, ओके। और चाहे तो मुझसे पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक, मुझसे कांटेक्ट करने के बाद वो मुझसे मेरा एड्रेस पूछ सकते हैं। एंड थैंक यू वेरी मच टू ऑल ऑफ यू फॉर योर प्रेशियस टाइम विच यू हैव ऑलरेडी डिवोटेड टू वाचिंग एज वेल एज लिसनिंग टू दिस वेरी ट्रेवल गाय। थैंक्स अगेन, अल्लाह हाफिज, सलाम वालेकुम।